हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना संजय सिंह टेक्निकल यूट्यूब चैनल की तरफ से एक नया वीडियो ले गया हूँ। ये है CSK नट, जिसकी हम टेपरिंग कर रहे हैं और बोर वायर में इसका बोर क्लियर करेंगे। ये देखिए कैसे इसका टेपर में कटिंग कर रहे हैं। अब ये देखिए ये बोर वायर लग रहा है और ये इसकी कटिंग कर रही है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू। ये देखिए ये पीस कंप्लीट हो चुका है। नमस्कार।